delighted that everyone is participating. It's a fair with a lot of artists, young artists who want to show their works, and young collectors and young others who want to come and see art and get introduced to art. So this is a wonderful place for people to come. It has been 12 years since it has started, and this is the 12th edition, 10 years since it has been started. It's also in Bangalore, it's also in Delhi, and so it is widely spread, and I hope now they will go to Calcutta, to Eastern India. Thank you. One last thing I want to ask you, ma'am. How do you feel about the efforts of Rajendra? It's not very easy to do this. I think he has put Herculean effort in doing this, and he has done it with great sincerity and with great enthusiasm. And then, beginning with Bombay, he has taken it to various places. So this is a wonderful thing he has done, and I congratulate him for that. Ma'am, so what is the one message you have to give to the youngsters for the... I think this gives you an idea of what art can be, the variety, the facets of art and all, and it will inspire them to work in some area like that. Thank you. Okay, thank you. It could be modern art, it could be traditional art, it could be abstract art, but when you keep seeing... Rajendra Ji ko, jinhone India Art Festival ka hi ayojan kiya hai Nehru Center Mumbai mein. It was an amazing experience क्योंकि different part of India से जो यहाँ पे exhibition हुआ है paintings का अलग अलग तरह के paintings अलग अलग concepts so it was amazing to see इतना vast difference सब paintings में and I would like to congratulate Rajendra ji and all the artists who are participating कि it was very inspiring. It was very inspiring. सर क्या मैसेज देना चाहेंगे आप यंगस्टर्स को? मैं यही कहना चाहूँगा कि यू दूर हटते हुए नजर नहीं इफ यू हैव एन आर्ट इन यू यू आर ब्लेस्ड ऑलवेज थिंक अबाउट इट कि अगर आपको मालिक ने ये कला दी है देन आई एम श्योर यू आर ब्लेस्ड क्योंकि ये हर एक का काम नहीं है हर एक पेंटर हर एक आर्टिस्ट अपने कॉन्सेप्ट से एक पेंटिंग बनाता है वो कॉन्सेप्ट उनके दिमाग में आना ये दैट इट्सेल्फ इज़ एन अमेजिंग थिंग सो मैं तो सबको प्रणाम शत शत प्रणाम करता हूँ जितने भी कलाकार यहाँ पर आए हुए हैं और कुछ नए जूनियर कलाकार भी हैं जो उभरते हुए कलाकार हैं उनको भी उन्होंने मौका दिया है तो आई विश देम ऑल द बेस्ट सर आपको लगता है फिल्म इंडस्ट्री में और लोगों को साथ में आना चाहिए ऐसे आर्ट एग्जीबिशन बिल्कुल क्यों नहीं आएंगे बिल्कुल आएंगे ज़रूर अभी हमारे मित्र हैं जीतू शंकर जी बहुत बड़े म्यूजिशियन बहुत अच्छे आर्टिस्ट तो उन्होंने जब मुझे बोला तो आई वॉज़ वेरी एक्साइटेड मैंने कहा नहीं अरे ये तो जाना ही चाहिए तो किसी भी कलाकार को आप बोलेंगे दिल बहुत प्यार से आएंगे सिटीज़ में इंडिया में इतने सारे सिटीज़ बिग सिटीज़ मेजर सिटीज़ हैं सभी मेजर सिटीज़ में ऐसे आर्ट फेयर होना चाहिए और ये आर्ट जो है आम लोगों तक पहुंचना चाहिए अभी क्या हो गया कि बॉम्बे जैसे कमर्शियल सिटी है यहाँ पे लोगों को देखने मिलना है लेकिन पूना में जो लोग हैं उनको ये देखने के लिए नहीं मिल रहा है तो दे शुड गेट अपॉर्चुनिटी टू सी दिस काइंड ऑफ आर्ट फेयर सो आई फील दैट यू नो दिस काइंड ऑफ फेयर्स यू शुड गो ऑल ओवर इंडिया सो द एवरीबडी कैन सी एवरीबडी कैन इंजॉय एवरीबडी कैन इंटरेक्ट विद द आर्टिस्ट Even the amongst the artists all over India, there are so many artists are there. If they exhibit together, they can interact each other, they can see each other's work, and they can enjoy, and they can, you know, always the development can happen, progress can happen. You know, in Europe, when the art, you know, there is a lot of competition was there. That is how the development in art, it happened. So in India also, if it happens like this, I'll be very happy and all over the even the government they can make the so many museums and we can have many galleries in India and arm public they can enjoy the art. Thank you. No, it is tremendous, Rajendra. What he has done. This is second time I'm inaugurating his this festival. He's doing a tremendous job. You know, initially, you know, I know because initially he started the art camps.
and from there he got idea to have a art festival, and he is doing a tremendous job. I hope he should do more art fair, and he should go all over India and do the art fair so everybody can see, and really the progress can happen in the art field. Thank you. कोई भाषा नहीं है, India Art Festival, पूरा भारत यहाँ दिख रहा है, भारत की संपूर्ण कला यहाँ दिख रही है. और मैं राजेंद्र जी के लिए क्या कहूँ, पहले ज़माने में राजा होते थे, कला की संरक्षण करते थे. इस समय तो राजा का दरबार नहीं है कला का संरक्षण करने के लिए, लेकिन इस समय के राजा है राजेंद्र जी, जो कि सारे कलाकारों को एक एक छत्र के नीचे लेके आए हैं, उनको लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, कला की संरक्षण कर रहे हैं. मैं उनको हृदय से अभिनंदन कर रही हूँ. कला एक ईश्वर की तरह कला एक है, माध्यम अलग अलग है. हम जब गाते हैं तो कल्पना से ही गाते हैं, और जब एक चित्रकार अपनी कल्पना से अपनी रंगों से उसको आकार देते हैं तो कला एक है, माध्यम अलग अलग है. कला में हम लोग सब एक हैं, उस एक को प्रणाम करते हैं. और सभी कलाकार जो यहाँ आए हुए हैं उनको मैं हृदय से अभिनंदन करती हूँ, और उनको शुभकामना देती हूँ कि उनकी एक एक कला लोगों के दिल में बसे और लोग अपने घर लेके जाए. थैंक यू सो मच. आपको लगता है कहीं ना कहीं यंगर जनरेशन जो है आर्ट से कला से दूर भटकी नज़र आ रही है? हाँ, ऐसी प्रदर्शनी अगर होगी तो देखिए, ये हम कलाकारों की फ़र्ज़ है. हम जो देंगे बच्चे वो लेंगे, बच्चे तो क्लीन स्लेट है, हमें उनसे रूबरू कराना है, बच्चों तक पहुँचना है. तो मैं चाहती हूँ कि यंगर जनरेशन को यहाँ बुलाया जाए और उसको हमारे भारत की संस्कृति कला से परिचय करा जाए, क्योंकि वो हर चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं, हम उन तक पहुंच नहीं पा रहे हैं. ये हमारी कमी है, तो ये कमी हम लोग दूर करेंगे, उनको हम बुलाएंगे, हम लोग अपने सोशल मीडिया के ज़रिए यंग जनरेशन तक पहुंचेंगे कि वो आए देखे और कला की प्रशंसा करें और उसको जाने भारत की कला. राजेंद्र जी जिन्होंने इतना बड़ा कार्य लास्ट 12 साल से ये कर रहे हैं, ये बहुत मुश्किल काम है कि इतने आर्टिस्टों को ऑल ओवर वर्ल्ड से बुलाना. हिंदुस्तान से तो डेफिनेटली सब आए हैं, और पूरे वर्ल्ड से कितने लोग आए हैं, और इस मंच पे अपनी आर्ट, अपना प्रतिभा दिखाना एक बहुत चैलेंजिंग वर्क है. मैं इट्स रियली कोई शब्द नहीं है मेरे पास कि इतने बड़े बड़े कलाकार, नए कलाकार आ रहे हैं, जो यंगस्टर्स हैं वो अपनी प्रतिभा लेके आ रहे हैं, जो सीनियर्स है वो अपनी प्रतिभा लेके आ रहे हैं. तो इतना कैनवस है, इतना उसका देखने का मज़ा आया आज के, इट्स अमेजिंग. और मतलब मैं राजेंद्र जी को बधाई दूंगा और तमाम आर्टिस्ट को बधाई दूंगा जो उन्होंने ये ऐसे मंच पे आके अपनी आर्टिस्टिक छाप को छोड़ दिया. जैसे आपने कहा युवाओं को सर प्रेरित करेगी इस तरह की झांकियाँ, इस तरह की चीज़ें युवाओं को प्रेरित करना, मतलब ये ऐसा आर्ट है कि जो नए बच्चे कर रहे हैं, नए प्रतिभावान युवा कर रहे हैं, वो इस आर्ट को छोड़ना नहीं कभी भी, क्योंकि छोड़ेंगे वो पहली बात तो छूटेगा ही नहीं उनसे, क्योंकि ये आर्ट ऐसी चीज़ है कि वो छूटता नहीं है. पर ऐसे आर्ट फेस्टिवल होते रहने चाहिए जो नए प्रतिभाओं को प्लेटफॉर्म मिलते रहें और उनको और अपनी आर्ट दिखाने का मौका मिलते रहे. और स्पेशली जो यंगस्टर्स हैं वो, उनको मैं यही चीज़ कहूँगा कि भैया आप इस ऐसे वाले कोई भी बड़े फेस्टिवल हो या छोटा फेस्टिवल हो, फेस्टिवल कोई छोटा बड़ा नहीं होता. इट्स ब्यूटिफुल. आई थिंक आवर आर्टिस्ट्स आर एब्सोल्युटली, यू नो, द फाइननेस विद विच दे वर्क एंड the colors that they use is so original to us as India. And I think that, you know, okay, for people coming from different states, getting a platform in Mumbai to hold an exhibition and getting, you know, ahead, getting exposure, getting more people to appreciate your art is different, but to get an international, I think we need to do more to get them that international footing so that, you know, internationally people can enjoy their art and their talent. So that needs to be done. But it's always a pleasure to come to an art exhibition. My daughter is an artist too, so she loved it here. Yeah? She's chatting away with the artists. Can you speak something? Yeah. What did you like? Today.
it's just that I love Indian art specifically because it's so unique. Like, you never find the way Indian artists paint their work like and Gonda sculpt. Art. Yeah, you don't find it anywhere. Which is why I would much prefer coming to an exhibition that's held in India by Indian artists than go abroad for an Absolutely. And what else did you learn today? That we're very talented. You both seem to be very excited. We saw you like moving in. Yeah, I come from a home of a lot of artists, painters. My mother used to paint. My aunt, my Masi, she's a painter. And I've spent a lot of time with artists. So yeah, I enjoy. I have a lot of paintings at home. I rotate my art. You know, sometimes I put certain artists and again I put them away and I put some other artists. And yeah, so today also we picked up Kumar. We picked up a nice Rajasthani painting, so we picked that up. So I love art. And projects lined up? Anything that you want to share? Yes, there is something lined Secret. Up. Ladies first. Ladies first. So बहुत बहुत अच्छा लगा. वैसे भी आप ही बोलते हैं. अच्छा, तो because आप नहीं बोलते. तो बहुत बहुत अच्छा लगा Indian Art Festival में आकर paintings देखकर, because this is a different field of art, but it is art and art has no boundaries. तो यहाँ पर मैंने बहुत ब्यूटिफुल पेंटिंग्स देखी, वाराणसी की पेंटिंग्स देखी, तो काबा की पेंटिंग्स भी देखी एंड महादेव जी की पेंटिंग देखी, तो वहाँ पे महात्मा गांधी जी की भी पेंटिंग्स देखी, हॉर्स की पेंटिंग देखी, तो साथ साथ में लेडीज़ और बच्चियों की पेंटिंग्स देखी जो अपना ड्रीम फुलफिल करना चाहती हैं. सो आई फाउंड एवरी थिंग विच अ ह्यूमन माइंड कैन इमेजिन आउट हियर एंड आई एम वेरी ग्लैड कि मैं यहाँ पर संग्राम जी के साथ आई, बिकॉज संग्राम जी भी आई थिंक बहुत प्रेरित हुए होंगे मेरी तरह. जी देखिए, जो इंडियन आर्ट फेस्टिवल अपने आप एक बड़ी बात है, इसका हिस्सा बनना या यहाँ पे आना. थैंक यू अनुषा जी फॉर इनवाइटिंग अस. और मैं कह रहा हूँ कि सबसे बड़ा आर्टिस्ट है परमात्मा. उसने हम सब ढेर सारे नमूनों को डिफरेंट डिफरेंट बनाया है और हम सब अपने आप में बेस्ट हैं. और जितने कलाकार थे यहाँ पे सारे वन ऑफ द बेस्ट थे, सारी पेंटिंग बेस्ट थी. अब मैं तो उनको जज कर नहीं सकता ना, क्योंकि मुझे उसका उसके बारे में नॉलेज है नहीं, मगर जो भी देखा बहुत सुपर्ब था. ये जितने भी कलाकार, इनको ढेर सारी शुभकामनाएं. परमात्मा करे ये दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करे. हम अगली बार आए तो अगली बार 560 हैं, 30 से 40 हैं, तो अगली बार 2000 पेंटर हों और फिर मौका मिले आने का. भाई जी, तो आप दो पेंटिंग आप लेके भी जा रही हैं, तो डिस्क्राइब करेंगे क्या पेंटिंग है वो, किसकी है? दो पेंटिंग्स हमको गिफ्ट की गई है एंड वन पेंटिंग इज ऑफ वाराणसी विच हैज़ ब्लैक एंड ऑरेंज कमिंग आउट ऑन इट. दूसरा पेंटिंग है फैल्कन का एंड वो पृथ्वी सोनी जी ने ड्रॉ किया है, पेंट किया है. पृथ्वी सोनी जी इज़ फ्रॉम द एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री. उन्होंने सुभाष गाई जी के साथ बहुत यू नो फिल्में करी है, जहाँ पर उस समय पोस्टर्स को उन्होंने ड्रॉ किया है जब वी डिड नॉट हैव द मॉडर्न टेक्नोलॉजी. तो पृथ्वी सोनी जी इन हिज 70s इज़ ड्रॉइंग पेंटिंग्स एंड मैं उनको देख के बहुत बहुत प्रेरित हुई, क्योंकि मेरे पापा भी 70s में हैं, टच वुड, एंड ही ऑल्सो कीप्स हिमसेल्फ बिजी. एंड पृथ्वी सोनी जी अपने आप को इस एज पे बिजी करके पेंटिंग्स ड्रॉ कर रहे हैं. तो एक पेंटिंग पृथ्वी सोनी जी की है एंड बनारस की जो पेंटिंग है उनके हाँ जी उनके जो पेंटर साहब हैं वो परमेश पॉल जी हैं एंड बनारस इज समथिंग दैट आई वांट टू विजिट. आशा करती हूँ कि संग्राम जी मुझे शादी के बाद वहाँ पे ले जाए. बनारस, कश्मीर, ये सारी जगह है जहाँ पे मुझे जाना है. मोदी जी से रिक्वेस्ट करूँगा, मोदी जी की वो है ना लोकसभा क्षेत्र मोदी जी का वहाँ पे. दूसरा, एक पेंटिंग से क्या सीखने को मिलता हम सबको कि ज़िंदगी है ना एक ऐसे ही सफ़ेद वो है, एक बोर्ड है, उसके ऊपर हम खूबसूरत कलर कर सकते हैं, उसके ऊपर हम खूबसूरत ड्राइंग बना सकते हैं और एक अच्छी सी पेंटिंग बना सकते हैं. ज़िंदगी में तो अच्छा करेंगे तो अच्छी पेंटिंग बन जाएगी, अच्छी लगेगी, खूबसूरत लगेगी. और डेफिनेटली हम वाराणसी जाएंगे, बनारस जाएंगे, बिकॉज हमारा जो लाइफ का पर्पस है, वो लाइफ का पर्पस आई थिंक वाराणसी जाकर सब भारतीय लोगों को वो एक्सपीरियंस करना चाहिए. अच्छा, लाइफ का पर्पस? यस, बिकॉज लाइफ इज अल्टीमेटली यू डोंट नो, इट्स अनप्रडिक्टेबल. हम सब को कब ऊपर का बुलावा आ जाए हमें पता नहीं है एंड वहाँ पर जब हम जाते हैं तो हम देखते हैं कि इट्स जस्ट एज सिंपल और एज कॉम्प्लिकेटेड एज यू वांटेड टू मेक इट. धाम की बात कर रहे हैं जी. पायल जी, हाल ही में आपने धाकड़ का प्रीमियर अटेंड की थी और फिर आपने धाकड़ पर ट्वीट भी कर दिया कि मतलब कि धाकड़ मुनव्वर फारूकी के वोट्स को लेकर आपने ट्वीट किया है कि इनको 18 लाख वोट्स मिले थे तो उन्होंने धाकड़ का प्रमोशन अपने वोटर्स से क्यों नहीं कर पाया, तो जैसे ही ट्वीट किया था आपने तो. मैं ट्विटर पे तो नहीं हूँ, मेरा ट्विटर सस्पेंडेड है. इंस्टा पे है
बट आई थिंक यहाँ पर हमने काफ़ी पब्लिसिटी दे दी ना सब चीज़ों को, तो अभी हम इंडियन आर्ट फेस्टिवल के ऊपर बात करते हैं, बिकॉज आई थिंक इंडियन आर्ट के ऊपर बात करते हैं, ये सब चीज़ों के ऊपर तो हम कितना बात कर चुके हैं। वो संग्राम जी को जानते हैं अभी भी, एंड आई बिलीव एक पिक्चर के पीछे बहुत सारे लोगों का योगदान होता है पिक्चर को बनाने के लिए, सो एवरीबडीज हार्ड अर्न मनी इज इन्वॉल्व, तो उसके लिए मुझे बुरा लग रहा था एंड दैट इज व्हाई आई वेंट फॉर द प्रीमियर। बट जो मुझे कहना था धाकड़ के बारे में और कंगना जी के बारे में और जो रियलिटी शो का मैं हिस्सा थी वो मैंने बोल दिया, तो अभी उसके ऊपर और क्या बोलूँ आप समझ रहे हैं। एंड आई लाइक कंगना जी एंड हर एक्टिंग, और मैंने स्पेशली ट्वीट किया था उनके लिए कि वो बड़ी मेहनत की, उन्होंने फिल्म बनाई है। देखो चलना ना चलना अपने हाथ में नहीं होता, अपने हाथ में कोशिश होती है, वो बेहतर करनी चाहिए। हाँ, बट क्या करें, कर्मा होता देखिए। एज अ महिला मैंने हरदम कंगना जी को सपोर्ट किया है, जब उनका ऑफिस भी तोड़ा गया था पॉलिटिकल